हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे घर में काढ़ा बन रहा है। इसमें से बहुत सारा सामान हमने डाल रखा है, जैसे तुलसी की पत्ती, गिलोय, इलायची, लौंग, अदरक, दालचीनी। क्योंकि इसको पीने से बोलते हैं ना, जुकाम जुकाम सही हो जाएगा। हमारे घर में आज सभी को जुकाम हो रखा है, इसलिए हमने आज यह काढ़ा बनाया है। क्या आप भी जब आपके घर में जुकाम होता है तो आप भी इस तरह का काढ़ा बना के बच्चों को पिलाते हैं या अपने परिवार को पिलाते हैं? जरूर बताइएगा।